हाय दोस्तों, तो आज हम लोग आए थे अपने किचन गार्डन पे और देखो आते ही मुझे क्या दिखा। ये देखिए एक छोटी सी कीवी जो बढ़ने के लिए तैयार है। और इसके अलावा भी यहाँ पे आपको बहुत सारे पेड़ दिखेंगे कीवी के जो पूरी तरीके से तैयार हैं इस बार बढ़ने के लिए। ये देखिए, और जो कीवी का पेड़ है सिर्फ वो ठंडे इलाकों में ही हो पाता है, गर्मी में ये पेड़ नहीं बढ़ पाता है। तो देखिए हमारे उत्तराखंड में जो टेम्परेचर है इसके लिए परफेक्ट है।